अरे यार कितनी गर्मी है। अरे चाबी, घर की चाबी तो नीचे पड़ गई। पापा पापा। अरे चल रहा हूँ चुपचाप बैठ रहे। अरे पापा की चाबी तो यहीं पे रहेगी और पापा मान नहीं रहे यार, क्या करूँ? पापा को बोल दूंगी आपकी गलती है। अरे दुकान की चाबी कहाँ पे चली गई, तुमने देखा क्या? मुझे पता नहीं है पापा। अरे तुमको तो पता होना चाहिए ना, चाबी तुम्हारे हाथ में तो थी। मैंने तो बोला था, आपने सुना नहीं। मेरी क्या गलती है इसमें? भैया मुझे आइसक्रीम खाना है। गुड़िया आइसक्रीम के लिए पैसे तो नहीं है? पापा से लेके आऊंगा। हाँ लिया ना, आइसक्रीम खाने चलेंगे। भैया मेरे लिए आइसक्रीम लेके आएंगे इसलिए ये पैसे ले ले। तो ये नहीं आ रही पापा, ये पैसे दो। लो भैया ये पैसे पकड़ो। अरे गुड़िया जैसी बहन तो सबको मिलनी चाहिए। चलो गुड़िया आइसक्रीम खाने चलते हैं।